यदि अपन बात करें ना हार्ट साउंड, तो हार्ट साउंड कहाँ आती है? अच्छा, तुम लोगों को पता है हार्ट साउंड मतलब कैसे अपन फील करते हैं उसको? एक चीज अभी चलो याद आ गया तो अपन सुनी बता ही देते हैं। वैसे ईसीजी में ये चीज मेरे को बताना था, लेकिन अब ईसीजी पढ़ाऊंगा नहीं, अब वीडियो देख के आना भाई। चलो ठीक है, सुनो सुनो, देखो हार्ट साउंड सुनो। हार्ट साउंड क्या होता है, ऐसे करना, ये सामने वाली रिप्स हैं, समझना। ये सामने वाली रिप्स है, ये बैक वाली, ये इधर पीछे साइड, यहाँ पे हार्ट रखा हुआ है, क्लियर? यहाँ पे हार्ट रखा हुआ है। अब इसमें क्या होता है, ऐसे नोड में वाइब्रेशन जनरेट होते हैं, और ये जो वाइब्रेशन होते हैं वो इलेक्ट्रिक शॉक्स होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्ट्रिक शॉक। और ये इलेक्ट्रिक शॉक यहाँ मसल्स हैं, हार्ट है ना, हार्ट में पेराइटल पेरिकार्डियम, विसरल पेरिकार्डियम, फिर यहाँ मसल्स हैं। अब मसल से कौन जुड़ा हुआ है? रिब्स जुड़ी हुई हैं। तो ये जो इम्पल्स होते हैं ना मसल्स में आते हैं, और ये मसल्स के इम्पल्स हमारे रिब्स में आते हैं, और ये इतना तेज इम्पल्स होता है हमारा कि आर्च ऑफ एओर्टा से पूरी बॉडी में जाते हैं। तो आप पूरी बॉडी में कहीं भी टच करोगे ना, आपको फील होगा धड़कन। यहाँ तो बहुत तेज होगा, आपके हाथ में भी हो, मतलब पूरी बॉडी में कहीं भी आप टच करो, कहीं भी टच करो तो हर जगह फील होगा। जहां मसल्स ज्यादा है वहां कम फील होगा, जहां मसल्स कम है वहां ज्यादा फील होगा। हम यहाँ क्यों नहीं चेक करते? ये तो दिल के पास है, क्यों नहीं चेक करते? मसल्स है, हम यहाँ क्यों चेक करते हैं? क्योंकि यहाँ पे मसल्स नहीं है ज्यादा। क्लियर हुआ? चलो, तो देखो अभी और ईसीजी में और अच्छे से पढ़ेंगे। तो मैं क्या बोला, ये हेलो इधर इधर, ये हमारे बाइकॉस्पिड वाल्व हैं, ये बाइकॉस्पिड वाल्व हैं, क्लियर? जो बाइकॉस्पिड वाल्व होते हैं, तो जैसे ही बाइकॉस्पिड, यहाँ पे ब्लड है, 0.1 सेकेंड में ब्लड यहाँ आया, सुनना ध्यान से, 0.1 सेकेंड में ब्लड यहाँ आया, और इसके एंड सिस्टोल वॉल्यूम, मतलब कि जब ये 120 ml फिल हो गया, जब 120 ml फिल हो गया, अब क्या होगा, जब यहाँ ब्लड ज्यादा हो गया ना, और वॉल्व यदि खुले रहेंगे, जैसे ये वॉल्व हैं, ये वॉल्व, यदि वॉल्व यहाँ पे 120 ml फुल हो गया, अब यदि वॉल्व खुले रहेंगे ना, तो ब्लड रिटर्न जाने लगेगा। तो ब्लड रिटर्न जाने का प्रयास करता है, लेकिन जैसे ब्लड रिटर्न जाता है ना, तो ये वॉल्व बंद हो जाते हैं, और जब ये वॉल्व बंद होते हैं तो एक साउंड जनरेट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? लव। लेकिन ये वॉल्व थोड़ा धीरे बंद होते हैं। कैसे बंद होते हैं? थोड़ा धीरे बंद होते हैं, तो इसमें टाइम ज्यादा लगता है। देखो धीरे बंद होते हैं, टाइम ज्यादा लगता है, इंटेंसिटी मतलब कि थोड़ा शार्प नहीं रहता, ऐसे आराम से, कैसे? लव। क्लियर? कैसे? आराम से लव, क्योंकि उसको टाइम ज्यादा लगता है, इंटेंसिटी कम होती है इस वाले में। कम जब हमारे बाइकॉस्पिड वाल्व बंद होते हैं। अब वाल्व जरूर बंद होते हैं, जहां वाल्व बंद होना मतलब खत्म, तो समझ गए? ऐसे। अब क्या हुआ, ये वाला ब्लड यहाँ फिल हो गया, ये ब्लड यहाँ फिल हो गया, यहाँ पे होता है आर्च ऑफ एओर्टा। ये क्या है अपना? आर्च ऑफ एओर्टा। आर्च ऑफ एओर्टा में देखो इस तरह के वॉल्व होते हैं, सेमिनुलर वॉल्व मतलब अर्धचंद्राकार कपाट। हिंदी में क्या बोलेंगे? अर्धचंद्राकार कपाट, मतलब आधे चांद के जैसे, ठीक है? तो हाँ, सेमिनुलर वॉल्व ये होते हैं। अब ये ब्लड जब यहाँ से यहाँ जाता है, तो मैंने क्या बोला था, हार्ट का कौन सा वाला पार्ट सबसे ज्यादा वर्क करता है? लेफ्ट वेंट्रिकल सबसे ज्यादा काम ये करता है। सबसे ज्यादा काम मतलब सबसे ज्यादा तेज फोर्स से फेंकता है ब्लड। तो यहाँ ब्लड है, ये ज्यादा तेज से फेंकेगा, तो ज्यादा तेज से एक्शन रिएक्शन, न्यूटन। जितना तेज से ब्लड फेंकेगा उतना तेज से इधर ब्लड रिटर्न आएगा। तो ये ब्लड रिटर्न आया है, उतना ही तेज से दरवाजा बंद होगा, और जब ये वाला दरवाजा बंद होगा तो हमको सुनाई देगा डा। क्या? तो टाइम बहुत कम, लेकिन इंटेंसिटी बहुत ज्यादा। कुछ आवाज तीखी होती है, तीखी चुभती है, कुछ आवाज स्लो मोशन, जैसे पुराने वाले सिंगर। तो इसको लव को हम क्या बोलेंगे? सिस्टोलिक ऑनसेट। डब को क्या बोलेंगे? डायस्टोलिक साउंड। बातें ना करोगे तो अच्छा लगेगा। इधर से भी आ रही है। फिर ये कब जनरेट होता है? क्लोजिंग ऑफ ऑरिकुलर वेंट्रिकल वॉल्व या बाइकॉस्पिड वॉल्व। इसको ऑरिकुलर वेंट्रिकल, क्योंकि ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में, इसलिए इनको हम ऑरिकुलर वेंट्रिकल वॉल्व भी बोलते हैं।
क्लियर। तो क्लोजिंग ऑफ ऑरिकुलर वेंट्रिकल वॉल्व या बाइकॉस्पिड वॉल्व, ये क्लोजिंग ऑफ सेमिन्यूलर वॉल्व। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इधर और लिखना है, शार्प, शॉर्ट टाइम एंड हाई पिच, बहुत बार आता है। ये होता है शॉर्ट, देखो शॉर्ट है, हाई पिच लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, हाई पिच, शॉर्ट, हाई पिच एंड और कहाँ गया, हाँ शॉर्ट टाइम, शॉर्ट टाइम, क्लियर। तो हमारा क्या होता है, शॉर्ट होता है, पिच हाई होती है, और पिच हाई मतलब कि इंटेंसिटी ज्यादा होती है, मतलब ये वाला ऐसा। तो जो धक धक होता है वो रियल में धक धक, वो धक धक मैथ और आर्ट वालों के लिए होता है, बेचारों के लिए। अपने लिए क्या होगा वो, लबडब। ठीक है जाओ, अपना सैटरडे टेस्ट होगा 3 से 6 टाइमिंग, 12th वाली क्लास लगेगी, इस वाले में टेस्ट होगा। और जो जो टेस्ट में एब्सेंट रहेगा तो भाई पहले से मैसेज करके बता दे।